नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल प्रोटेक्ट सोल्यूशन में। आज हम आपके लिए एक 32 इंच का एलईडी लेके आए हैं जिसमें साउंड का प्रॉब्लम है। और ये देखिए कॉम्बो मदरबोर्ड इसमें लगा हुआ है। इसे हमें आज रिपेयर करना है और किन तरह से हम साउंड प्रॉब्लम जो है वो हम रिपेयर कर सकते हैं, वो भी आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैंने जैसे बताया था आपको कि ये एक दिल्ली मेड का टीवी है। इस पे लिखा हुआ है एलईडी एचडी टीवी, ठीक है। तो नाम कुछ भी आ सकता है इस पर, तो इस पर हमें ध्यान नहीं देना है। तो हम सीधा जो भी हमारा प्रॉब्लम है वो इस बोर्ड से हम रिपेयर करेंगे आज। ये बोर्ड का जो मैं आपको जूम करके बताता हूँ, इस बोर्ड का जो नंबर है वो आपको बताता हूँ अभी। देखिए, ये जो बोर्ड है उसका नंबर है T.R83.816। इस बोर्ड का हम आज रिपेयर करने वाले हैं, इस बोर्ड को, जिसका प्रॉब्लम है साउंड बोर्ड का जो रिपेयरिंग है वो हमें आज इसका करना है, क्योंकि इसमें कभी साउंड आता है कभी नहीं आता है, ठीक है। तो चलो देखते हैं हम इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों अभी हम इसे चेक करते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है, ठीक है। ये मैंने मुझे ऑन कर दिया, रेड लाइट भी जल रहा है। देखिए, अभी इसका जो ऑडियो है वो आ रहा है और कभी कभी बंद हो जाता है, ठीक है। तो हम इसका पहले वोल्टेज जो है हम इसका चेक करेंगे, उसके बाद हम इस पर क्या रेजोल्यूशन बनता है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या करना है हमें इसमें, सबसे पहले इसके वोल्टेज जो है वो मेजर करने हैं कि आईसी पे वोल्टेज कितने आने चाहिए और कितने हमें नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको ग्राउंड कर लेते हैं। यहाँ हमने इसको ग्राउंड कर लिया। उसके बाद हम यहाँ पे चेक करते हैं, ये वाली आईसी हमें चेक करना है। तो पिन नंबर सबसे लास्ट जो है उस पर आ रहा है, देखो 12 वोल्ट आ रहा है। और स्टार्टिंग के लेफ्ट हैंड साइड के इसमें गिनना है हमें, 12 वोल्ट आ रहा है। और यहाँ पे जो है, जहाँ पे 3.5 वोल्ट करीब आना चाहिए, तो यहाँ पे 2.68 आ रहा है, मतलब कम आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो आईसी है वो माइनर फॉल्टी है। तो ये हम रिमूव कर देंगे। रिमूव करने के बाद ये जो फॉल्ट है वो शायद निकल जाएगा। तो हम हम देखते हैं इसको रिमूव करके कि क्या प्रॉब्लम हम फेस करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो आईसी हमें सेफली रिमूव करना है। ये देखिए, ये आईसी हमने इसमें से रिमूव किया, ठीक है। अभी ये आईसी की जगह अगर आपके पास अवेलेबल है सेम नंबर का आईसी, आप उसमें डाल सकते हो। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है उसके लिए भी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। मार्केट में इस तरह के 2 प्रकार के साउंड बोर्ड आपको मिलेंगे, ठीक है। ये 5 वोल्ट पे चलने वाला साउंड बोर्ड है और ये 8 से लेकर 24 तक चलने वाला साउंड बोर्ड है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसमें से कोई भी एक जो साउंड बोर्ड है, दोनों का भी वायरिंग जो है वो सेम है, कुछ भी डिस्टेंस नहीं है, ठीक है। सिर्फ वोल्टेज जो है हमें कहाँ से लेना है वो मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद हमें प्रॉपर जो है इसको वोल्टेज देना है और उसके साथ ही इसको रिपेयर करना है, ठीक है। तो आज हम ये जो चिपसेट है इसमें आपको इंस्टॉल करके बताएंगे। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमें इसमें ये वाला जो चिपसेट है वो हमें इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ आज। ये तो आपको पता ही है। तो 8
से लेके 24 तक ये वोल्टेज जो है वो कंसिडर करता है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये देखिए मैंने ये मदरबोर्ड को खोल लिया और उसके साथ ही जहाँ पे हमने 12 वोल्ट जो आईसी को आ रहे थे वो हम उसके लिए एक वायर मैंने निकाल लिया और एक ग्राउंड दे दिया है मैंने। ठीक है, ग्राउंड आप यहाँ पे या फिर टूनर पे दे सकते हैं। उसके बाद हमें इसके वोल्टेज जो हैं फिर एक और बार मेजर करने पड़ेंगे। उसके बाद ही हम इस चिप को इसमें इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, चलो मेजर करते हैं इसे। देखिए दोस्तों, ये एलईडी जो है वो ऑन हो गया। इसके बाद हमें इसको 20 पे लाना है और इसे मेजर करना है कि 12 वोल्ट जो है वो हमें मिल रहा है कि नहीं। ये देखिए 12 वोल्ट जो है वो हमें अभी मिल रहा है। ठीक है, अभी इसे हम इस चिप सेट पे इंस्टॉल करते हैं। मैं आपको वायरिंग भी बता दूंगा। तो दोस्तों इसको हम कट कर लेते हैं। कट करने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना है, जो 12 वोल्ट का जो पिन है, ये देखिए दोस्तों, हमें इसमें से जो ग्राउंड है, ग्राउंड लगाना है। सबसे पहले हम इधर की वायरिंग कर लेते हैं। इसमें ग्राउंड लगाना है हमें। ग्राउंड लगाने के बाद एक जो ये है इसे राइट पीस पे हम जॉइंट कर देते हैं। उसके बाद एक जंपर मारना होगा हमें यहाँ से यहाँ पे, जिससे लेफ़्ट का स्पीकर और राइट का स्पीकर एक साथ आवाज़ आए इसमें। दोस्तों देखिए, जैसे कि मैंने बताया था आपको, राइट वायर से हमें लेफ़्ट वायर को कनेक्ट कर लिया है जंपर से, और ये एक ग्राउंड और एक ये आ गया है। ठीक है, उसके बाद ये जो ग्राउंड है अपना वो हमें इस वाले माइनस साइड पे जोड़ना है। और ये जो 12 वोल्टेज का जो ये है पॉइंट, हमें इस वाले इस पे जोड़ना है। ठीक है, ये जॉइंट हो गया। इसके बाद फिर हमें सबसे पहले क्या करना है, ये जो स्पीकर के वायर दिखाई दे रहे हैं आपको, ये इसका सॉकेट जो है हमने कट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है, देखिए R प्लस R माइनस L प्लस L माइनस। तो जैसा माइनस प्लस जो होता है वो आपको क्लियर पता होना चाहिए सबसे पहले, अगर आप ये काम कर रहे हो तो। ठीक है, तो ये मैंने ये जो तारे हैं सब जैसा इंडिकेशन दिया है यहाँ पे, उसके हिसाब से मैं लगा रहा हूँ। आपको भी इसी तरह से सभी तारें जोड़नी है। ठीक है, ये प्रॉपर वायरिंग जो है वो हो गया है। उसके बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें इसे इस तरह से बैक साइड आना है। इसमें देखिए AV1 इन, ऑडियो इन, ये सब जो है वो लिखा होता है। ज़्यादातर सभी चीज़ें लिखी होती हैं, तो कुछ सोचने समझने की बात नहीं होती है इसमें। ठीक है, तो हमें क्या करना है, ये जो हमने ग्राउंड निकाला हुआ है बीच का जो है वो वायर ग्राउंड है, तो ये ग्राउंड तो हम कहीं भी दे सकते हैं। इसे हमने यहाँ दे दिया इसे। ठीक है, उसके बाद एक R राइट एंड लेफ़्ट साइड का जो वायर हमने जॉइंट किया है, ये हमें किसी भी एक पॉइंट पे जो ऑडियो का है उसके पॉइंट पे हमें जोड़ना है। ठीक है, इसके बाद जोड़ने के बाद हम इसको ऑन करके देखते हैं और इसका वॉल्यूम भी चेक करेंगे। ठीक है, और वोल्टेज भी मैंने मेजर करेंगे कि अभी वोल्टेज में कोई सुधार है कि नहीं। ठीक है, चलिए
दोस्तों जैसे कि मैं आपको बोल रहा था कि हम इसे मेजर करके देखने वाले हैं और साथ ही साथ ऑडियो आ रहा है कि नहीं वो भी हम चेक करेंगे। ठीक है, तो ये ऑन तो मैंने पहले ही कर दिया है। ठीक है, अब हम सेटअप बॉक्स जो है वो अब लगा देते हैं। लगाने के बाद देखते हैं कि देखिए सेटअप बॉक्स का नाम आ गया अपना HTC। ये देखिए एकदम क्लियर जो वॉइस है वो अभी सुनाई दे रहा है अपने को। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि अभी जो फॉल्ट था अपना पहले वो रिजॉल्व हो गया। ठीक है, तो मैं बताना चाहूँगा कि ये जो चिपसेट है वो आप दो ही सूरतों में इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। एक तो अगर आपके पास जो आईसी मैंने बताया था आपको, ये आईसी होता है या फिर इसके जगह दूसरा कोई भी आईसी होता है, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो ही आप चिपसेट डालिए। अगर अवेलेबल है आपके पास तो आप आईसी ही चेंज कीजिए ताकि इससे ओरिजिनल जो वॉइस है वो कंट्रोल होता है। ठीक है, और इसके साथ मैं बताऊंगा कि ये जो चिपसेट हमने डाला है तो इसका जो कंट्रोल है इस मदरबोर्ड पे नहीं होता है। इसका जो कंट्रोल है सीधा सेटअप बॉक्स के इस पे आ जाता है, तो सेटअप बॉक्स से ही आपको जो वॉल्यूम है वो से कंट्रोल करना होता है। ठीक है, सिर्फ इसीलिए हम इसे रिपेयर कर रहे हैं क्योंकि ये जो मदरबोर्ड है ये अच्छा है और इसका सिर्फ ऑडियो की वजह से ये मदरबोर्ड भी पूरा बदलना पड़ता है। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो पे नए हैं, चैनल पे भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।